तो गाइस हम आपके लिए एक और नया डिज़ाइन लेकर आए हैं वार्डरोब में। आइए आपको दिखाते हैं। इस वार्डरोब में हमने ब्लैक कलर की पत्थर शेड में सनमाइका दी है और स्टीप हमने डाली है गोल्ड कलर की और गोल्ड हमने हैंडल दिए है। हम आपको अंदर से दिखाते हैं इसका स्ट्रक्चर। इस स्ट्रक्चर में और ये हमने सेल्फ दिया है मूवेबल और इसमें एक दराज दी है। इसी तरह से आप देख सकते हैं और ये दरवाजे दिए हैं, इसमें हमने हैंडल नहीं लगाकर पुश वाले बटन दिए हैं, तो कभी भी इसको हम पुश करके तो आप देख सकते हैं ये वार्डरोब कितना लुक दे रही है। हमसे कांटेक्ट करने के लिए आप हमें कभी भी कॉल कर सकते हैं और हमारी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करें।